અને હવે શરૂ કરીએ ગુજરાત 200. રાજ્યમાં 5 દિવસ છૂટાછવાયા વરસાદની આગાહી. સૌરાષ્ટ્ર અને દક્ષિણ ગુજરાતના કેટલાક વિસ્તારોમાં પડી શકે છે વરસાદ. પ્રી મોન્સૂન એક્ટિવિટીને કારણે વાતાવરણમાં પલટો. ગરમીમાં 3-4 ડિગ્રીનો થઈ શકે છે ઘટાડો. અમરેલીના સાવરકુંડલામાં બપોર બાદ વાતાવરણમાં પલટો. સતત બીજા દિવસે વરસાદે ઝાપટા. શહેરના રસ્તાઓ પર પાણી વહેતા થયા. વરસાદને પગલે વીજળી થઈ ડૂબ. અમરેલીના લીલિયાના 5 તલાવડા ગામમાં વરસાદ. ભારે પવન અને વીજળીના કડાકા સાથે વરસાદ પડતા ગામમાં પાણી વહેતા થયા. સીઝનના પહેલા વરસાદથી ખેડૂતોમાં ખુશીનો માહોલ. સાવરકુંડલા તાલુકાના ગ્રામ્ય પંથકમાં બીજા દિવસે પણ મેઘરાજાની એન્ટ્રી. ધજડી ગામમાં ધોધમાર વરસાદ ખાબક્યો. ઉપરવાસના ગામોમાં પણ વરસાદને લઈને ધજડીની સ્થાનિક નદીમાં આવ્યું. બોટાદના બરવાડા શહેર અને તાલુકામાં વરસાદી માહોલ. શહેરમાં સાંજના સમયે વીજળીના કડાકા અને પવન સાથે પડ્યો વરસાદ. વાતાવરણમાં ઠંડક પ્રસરી. ભાવનગરમાં પવન સાથે થયો વરસાદ. ભરતનગર કાળિયાબીડમાં વરસાદ પડ્યો. રસ્તા થયા પાણી પાણી. વરસાદ પડતા લોકોને ગરમીથી મળી રાહત. બનાસકાંઠા જિલ્લામાં વાદળછાયા વાતાવરણને કારણે ખેડૂતો ચિંતિત. ધાનેરા ડીસા દિયોદર કાંકરેજ ભાભર તાલુકામાં સવારથી જ વાતાવરણમાં પલટો. બાજરી જુવાર સહિતના પાકની લણણી દરમિયાન વરસાદ પડે તો નુકસાનીનો ભય. નવસારીમાં બદલાતા વાતાવરણે વહીવટીતંત્રની ચિંતામાં કર્યો વધારો. 10 જૂને પીએમ મોદી નવસારીની મુલાકાતે આવશે ત્યારે હવામાન વિભાગની આગાહી મુજબ પડી શકે છે વરસાદ. કેરીના પાકને નુકસાન થવાની શક્યતા. ખેડૂતો માટે મોદી સરકારનો મહત્વનો નિર્ણય. 17 જેટલા પાકને એમએસપીની મંજૂરી. 17 પાક માટે ટેકાના ભાવ નક્કી કરાયા. કેન્દ્રીય મંત્રી અનુરાગ ઠાકુરનું નિવેદન. કહ્યું 1,26,000 કરોડનું થયું કૃષિ બજેટ. ભારતીય રિઝર્વ બેંકે રેપો રેટમાં કર્યો 0.50% વધારો. રેપો રેટ 4.40%થી વધી 4.90% થશે. રેપો રેટ વધતા લોન મોંઘી થશે. હવેથી વધુ ઈએમઆઈ ચૂકવવો પડશે. આરબીઆઈના ગવર્નર શક્તિકાંત દાસે વ્યાજદરમાં વધારાના નિર્ણયની આપી માહિતી. વ્યાજદર પર નિર્ણય માટે 6 જૂનથી મોનિટરી પોલિસી કમિટીની ચાલી રહી હતી મીટિંગ. દર 2 મહિને થાય છે મોનિટરી પોલિસીની મીટિંગ. અમદાવાદમાં પેપર ફૂટવા મામલે યુવરાજસિંહનો ખુલાસો. સ્પર્ધાત્મક પરીક્ષાના પેપર ફૂટ્યા હોવાનો લગાવ્યો આરોપ. કહ્યું પાલિતાણાની ધર્મશાળામાં સબ ઓડિટરની પરીક્ષામાં 22 ઉમેદવારોને ડાયરેક્ટ પેપર આપી દેવાયું. યુવરાજસિંહ જાડેજાએ કહ્યું કે હાઈકોર્ટના પટ્ટાવાળા ચલાવતા હતા રેકેટ. ઉમેદવારો પાસેથી 15-18 લાખ રૂપિયા ઉઘરાવાયા. જૈન દેરાસરમાં 72 ઉમેદવારોને પેપર આપવામાં આવ્યું જે બધા જ પરીક્ષામાં થયા પાસ. એટીડીઓની પરીક્ષામાં ડાયરેક્ટર ઓએમઆર સીટ અપાયાના યુવરાજસિંહ જાડેજાના આક્ષેપ. કહ્યું સમગ્ર કાંડનો મુખ્ય સૂત્રધાર છે તુષાર મીર. યુવરાજસિંહે પોતાના જીવને પણ જોખમ હોવાનો દાવો કર્યો. હાર્દિક પટેલ નામના વ્યક્તિએ ઓએમઆર શીટમાં જવાબ ભરવા માટે લાખો રૂપિયા લીધા હોવાનો યુવરાજસિંહનો આક્ષેપ. યુવરાજસિંહે સરકાર સમક્ષ પેપર લીક મુદ્દે કડક કાયદો બનાવવા તેમજ કૌભાંડીઓની ધરપકડની માંગ કરી. આસિસ્ટન્ટ ટ્રાયબલ ઓફિસરની પરીક્ષામાં ગેરરીતિના આરોપ બાદ ગૌણ સેવા પસંદગી મંડળ આવ્યું હરકતમાં. 8 ઉમેદવારોની નિયુક્તિ પ્રક્રિયા પર લગાવી રોક. બોર્ડે પુરાવાના આધારે શંકાસ્પદ વ્યક્તિઓની શરૂ કરી તપાસ. યુવરાજસિંહે આરોપ લગાવેલા હાર્દિક પટેલ નામના વ્યક્તિ સામે પણ થશે તપાસ. મંડળે નિયુક્ત કરેલી ખાનગી એજન્સીમાં હાર્દિક ઓએમઆર શીટના સ્કેનિંગનું કરતો હતો કામ. પીએસઆઈની સીધી ભરતી પ્રક્રિયા હાઈકોર્ટે યોગ્ય ઠેરવી. પ્રિલિમ પરીક્ષામાં મેરિટ પ્રમાણે ઓપન કેટેગરીમાં બોલાવવાની પદ્ધતિને કોર્ટે આપી મંજૂરી. ઓપન કેટેગરી તમામ માટે ખુલ્લી હોવાનું કોર્ટે માન્યું. દરેક કેટેગરીમાં 3 ગણા ઉમેદવારો બોલાવવાની માંગ સાથે થયેલી પિટિશન હાઈકોર્ટે ફગાવી. સરકારના નિર્ણયને કોર્ટની બહાલી. જનરલ કે બિન અનામત કેટેગરીનો અર્થ એ નથી કે તેમાં મેરિટવાળા અનામત બેઠકના ઉમેદવારો ન સમાવી શકાય. ગાંધીનગરમાં 3 સેન્ટર ખાતે 12 અને 19 જૂનના રોજ પીએસઆઈની મેઇન પરીક્ષા લેવાશે. 4,200 ઉમેદવારો 1,389 પોસ્ટ માટે પરીક્ષા આપશે. ઓગસ્ટમાં ફાઇનલ પરિણામ જાહેર થવાની સંભાવના. ગુજરાત પ્રદેશ આમ આદમી પાર્ટીનું સંગઠન થયું ભંગ. પ્રમુખ સિવાયના તમામ હોદ્દાઓ કરાયા રદ. ટૂંક સમયમાં થશે નવા માળખાની જાહેરાત. અમદાવાદમાં રિક્ષાના ભાડામાં 2 રૂપિયાનો વધારો. મિનિમમ રિક્ષા ભાડું 18 રૂપિયાથી વધીને 20 રૂપિયા થશે. નવો ભાવ 10મી તારીખથી થશે લાગુ.
रिक्षा एसोसिएशन और राज्य वाहन व्यवहार मंत्री पूर्णेश मोदी की वच्चे बैठक बाद भाड़ा में वधारो निर्णय प्रति किलोमीटर दीठ 2 रूपया वधारो पहला 1 किलोमीटर 20 रूपया त्यारबाद प्रत्येक 1 किलोमीटर 15 रूपया नवा भाव प्रमाण ले सीएनजी भाव वधारा ने कारण रिक्षा चालकों घना समय की भाड़ वधारवा करता था मांग गुजरात में आत्मघाती हुमला की धमकी गुजरात सहित 4 राज्यों में हुमला की धमकी आतंकी संगठन अलकायदा की भारत में धमकी आतंकवादी संगठन एक्यूआईएसए जाहिर कर पत्र नुपुर शर्मा निवेदन बाद मिली धमकी सोशल मीडिया में पत्र थो वायरल एक्यूआईएस पाकिस्तान में 150-200 सभ्य अरवली में अलकायदा ने आतंकी हुमला की धमकी बाद पुलिस थी सतर्क आंतरराज्य सरहद पर सुरक्षा बंदोबस्त वधारायो पुलिस थी एलर्ट पेट्रोलिंग वधारी सघन चेकिंग शुरू करायो पेट्रोलिंग वधारवा माटे पण एसओजी सहित की टीम ने अपाया आदेश गेस्ट हाउस सहित महत्व की जगह सघन चेकिंग सहित शंकास्पद लोगों पर नजर रखना आदेश लुणावाड़ा में निवासी अधिक कलेक्टर की चेम्बर में आत्मविलोपन प्रयास एसटी सर्टिफिकेट मुद्दे एक व्यक्ति शरीर पर छाटियों ज्वलनशील पदार्थ पुलिस से जहमत बाद मामलों थाड़े पाड़ो अधिक कलेक्टर कचेरी में दाखला माटे मोटी संख्या में घुसी आया था लोको जेमांथी एक व्यक्ति चेम्बर में ज शरीर पर ज्वलनशील पदार्थ छाटी आत्मविलोपन प्रयास कर्यो एसटी सर्टी अंगे आया था पटेलिया समाज लोको राजकोट में जिला पुलिस वड़ा की ऑफिस की बहार एक व्यक्ति आत्मविलोपन प्रयास कर्यो पुलिस फरियाद न लेता आत्मविलोपन कर्यो प्रयास व्यक्ति आपघात करे ते पहला पुलिस अटकायत करी सूरत की नगर प्राथमिक शिक्षण समिति की शाला विवाद में विद्यार्थी की बेग में मड़ी आया नशीला पदार्थ भैंसदान की समिति की शाला की घटना वालियों में भय नो माहौल छठा धोरण में अभ्यास करता विद्यार्थी की स्कूल बेग में हुक्का में वपराती सामग्री मिली चारकोल और चॉकलेट फ्लेवर मिलता चकचार एसएमसी संचालित शाला में विद्यार्थियों ने सुरक्षा मुद्दे सवाल एसएमसीए मामलों दबावा कर प्रयास अमदावाद में ऑनलाइन ड्रग्स वेचाण सामे गुजरात एटीएस की कामगिरी तपास में सौराष्ट्र की एक महिला मामलतदार पर ग्राहक होवानु सामे आव्यु आरोपी रेव पार्टी नु पण आयोजन करता था अमदावाद वडोदरा राजकोट में रेव पार्टी नु थई चुक्यु छे आयोजन आरोपी ड्रग्स बदला में शारीरिक संबंधों बंधावता राज्य 300 थी वधु धनिक परिवार संतानों संडोवायेला होवानो चौंकावनारो खुलासो राजकोट पशुपालकों माटे सारा समाचार दूध उत्पादक संघे दूध भाव में कर्यो वधारो दूध खरीद भाव में फेट दीठ 10 रूपया वधारो करायो पशुपालकों ने दूध की खरीदी सामे 740 रूपया चुकवामां आवशे चालू वर्षे दूध उत्पादक संघ खरीदी भाव में करी रह्यो छे सतत वधारो पशुपालकों में खुशी की लहर गुजरात सरकार नो महत्वनो निर्णय वाहन मोबाइल चोरी की फरियाद अंगे निर्णय हवे घरे बैठा ज ई एफआईआर करी शकाशे फरियाद माटे हवे पोलीस स्टेशन जवानी जरूर नथी सिटीजन फर्स्ट मोबाइल एप की फरियाद करी शकाशे बे किस्सा में ज ई एफआईआर सुविधा मेळवी शकाशे आरोपी अज्ञात होय घटना में इजा न होय ई एफआईआर की प्राथमिक तपास पूर्ण कर्या बाद एफआईआर में रूपांतरित थशे बैंकर्स हार्ट इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल में आईटी की कार्यवाही वडोदरा सूरत में बैंकर्स हॉस्पिटल में तपास वडोदरा ओल्ड पादरा रोड पर है बैंकर्स हॉस्पिटल मोटा प्रमाण में सोनू जमीन की करी थी खरीदी दरोड़ा में मोटी करचोरी बहार आवाने शक्यता सूरत उमरा में बैंकर्स हॉस्पिटल में तपास सुरेन्द्रनगर दुदापुर में बोरवेल में 20 फूट ऊंडे फसायेला बाळक नो आबाद बचाव आर्मी की टीमें 40 मिनिट में बाळक नो कर्यु रेस्क्यू बाळक ने सारवार माटे ध्रांगध्रा हॉस्पिटल खसेडायो बोरवेल में पड़ेला बाळक ने 40 मिनिट में रेस्क्यू करी बहार कढायो जेनो वीडियो आव्यो सामे भारतीय सेनाना जवानोए त्वरित करेली कामगीरी ने कारणे बाळक नो जीव बची गयो जीव पान मसाला की पिचकारी मारता लोको प्रत्ये गृहमंत्री हर्ष संघवी की नाराजगी अगाउ पान मसाला खानाराओं ने स्वच्छता राखवा टकोर करी हती हवे अमदावाद में जाहिर में थूकनार सामे पुलिस की स्पेशल ड्राइव जाहिर में थूकनार सामे दंड वसूलाशे गृह राज्यमंत्री हर्ष संघवी निवेदन बाद अमदावाद पुलिस की ड्राइव सौराष्ट्र यूनिवर्सिटी में करारी अध्यापकों की भर्ती में फरी विवाद 11 मास करार ने बदले 45 दिवस माटेनी ज भर्ती करवानी कुलपति डॉक्टर गिरीश भीमाणी की जाहरात 25 भवन में 70 अध्यापकों की भर्ती माटे इंटरव्यू अनुसूचित जाति आगेवानोए कुलपति की रजूआत करी अनामत पालन वगर की भर्ती रद्द करवा अथवा 45 दिवस माटेना ज ऑर्डर अपाय तेवी करी रजूआत कुलपति नो निर्णय अमदावाद हाईकोर्टे डेजिग्नेटेड सैयद ना जामीन कर्या मंजूर 14मी जूने तपास अधिकारी समक्ष हाजर रहेवा अने तपास में सहकार आपवा हाईकोर्टे कर्यो हतो आदेश
नरोड़ा ओवरब्रिज ने सदगुरु स्वामी टेउराम जी महाराज नाम अपायो। सीएम भूपेन्द्र पटेले नवनिर्मित ब्रिज नु लोकार्पण कर्यु। सीएमए कह्यु कि नरोड़ा में रेलवे ओवरब्रिज की मांग हती जेनु लोकार्पण करायु। ब्रिज नु नामकरण पण सिंधी समाज ना सदगुरु टेउराम जी महाराज नाम थी थयु। अमदावाद ना नरोड़ा ब्रिज ना नामकरण नो मामलो स्थानिको लोकार्पण पहला कर्यो हतो विरोध। मोटी संख्या में पोलिस काफलो तैनात करायो। सूरत में मतदार जागृति अभियान लई नर्मद यूनिवर्सिटी नो निर्णय। मतदार कार्ड अपलोड नहीं कराए तो परीक्षा ना फॉर्म नहीं भराय। विद्यार्थियों ने फरजियात मतदार कार्ड रजू करवा कराया आदेश। मतदार कार्ड नो राजकीय उपयोग करवानो इरादो होवाथी जाहेरनामू रद्द करवा विद्यार्थियों करी मांग। राजकोट ना जेतपुर में एसपीसीजी स्कूल में आरटीआई में प्रवेश लीधेला विद्यार्थियों ने अलग क्लास में बेसाड़ाया। सरकार ना आरटीआई ना नियमों नु उल्लंघन। विद्यार्थियों ना वालियों में रोष। स्कूल मैनेजमेंट और स्कूल ना स्टाफ विद्यार्थियों साथे अलग वर्तन करता होवानु सामे आव्यु। स्कूल मैनेजमेंटे टेब्लेट आपवानी वात करी। टेब्लेट न आपवाना वालियोए कर्या आक्षेप। जामनगर में दर्दी ना सगाए हथियार साथे होस्पिटल में डॉक्टर पर हुमलो कर्यो। डॉक्टर ने कान ना पर्दा में इजाओ पहुंची जेने लईने सरकारी जीजी होस्पिटल ना डॉक्टर्स हड़ताल ने चीमकी आपी। हुमला बाद डॉक्टर्स वधु कलम उमेरी योग्य कार्यवाही करवा मांग करी। तात्कालिक योग्य कार्यवाही नहीं कराई तो डॉक्टर्स अचोक्कस मुद्दत की हड़ताल ने चीमकी उच्चारी। भावनगर ना भूतेश्वर गाम में सरकार ना शौचालय निर्माण ना नाणा की उचापत। गाम में 200 शौचालय मंजूर कराया हता परंतु शौचालय निर्माण मात्र कागड़ पर। शौचालय ना नामे मात्र खोखा बनावाया होवानु खुल्यु। नियत समय काम पूर्ण न थता गाम लोको अधूरा शौचालय उपयोग में लेवा मजबूर। केटलाक घरों में शौचालय नो स्टोर रूम तरीके थाय छे उपयोग। रात्रे 9:30 થી 12 કલાકના સમયગાળામાં આકાશમાં દેખાયા ડ્રોન કેમેરા। છેલ્લા 4 દિવસમાં આણંદના ઉમરેઠમાં અરડી ગામે અને ખેડાના મહેમદાવાદમાં તથા માતર કટલાર અને મહુધામાં દેખાયા। 5થી વધુ ડ્રોન દેખાતા લોકોમાં ડર સાથે કુતૂહલ। ગામના લોકો ચિંતિત। ગામના લોકોએ ડ્રોનનો ફોટો અને વિડીયો ખેડા જિલ્લા પોલીસ વડાને પહોંચાડ્યો। ખેડા અને આણંદની પોલીસે ડ્રોન મુદ્દે તપાસ ચાલુ। સુમૂલ ડેરી આઈસ્ક્રીમ અને ગુજરાતનો પ્રથમ કોર્ન મેકિંગ પ્લાન્ટ સ્થપાશે। रूपया 125 करोड़ ना खर्चे प्लांट स्थपाशे। भाजप प्रदेश प्रमुख सीआर पाटिल प्लांट नु खातमुहूर्त करशे। केन्द्र की प्रोडक्ट लिंक इंसेंटिव स्कीम में मंजूरी मेळवनार सुमूल डेरी राज्य की प्रथम संस्था बनशे। प्लांट में 1 લાખ लीटर आइसक्रीम साथ 3 લાખ कॉर्न उत्पादन कराशे। अमदावाद ट्राफिक पुलिस शहर में फरी शुरू करी ट्राफिक ड्राइव। रॉन्ग साइड वाहन चलावनार अने एचएसआरपी नंबर प्लेट वगरना चालकों सामे कार्यवाही। ट्राफिक ड्राइव 11 જૂન सुधी चालशे। टू व्हीलर चालक माटे 1500 રૂપિયા, फोर व्हीलर चालकों माटे 3000 दंड वसूलाशे। तेमज भारे वाहनों माटे 5000 રૂપિયા दंड नक्की करायो। कच्छ में सौथी मोटी सरहद डेरी की चूंटणी योजाई। सतत 5મી वखत चेरमेन तरीके वलमजी हुंबलनी थई निमणूक। वाइस चेरमेन तरीके प्रथमवार विश्राम राबड़िया की थई निमणूक। वलमजी भाई की बिनहरीफ वरणी थी। वडोदरा में राज्यमंत्री भागवत कराड़ निवेदन। कहूं आरबीआई लोन व्याजदर में करो वधारो। फुगाव घटाड़ भागरूपे सरकार कर रही है तमाम प्रयास। पेट्रोल डीजल की कीमत में 2 વખત करो घटाड़ो। अरवली में मोड़ासा साकरिया गाने थयू खनिज खनन। फरियाद मरता खाण खनिज विभागे ड्रोन द्वारा सर्वेलेंस कर खनिज चोरी झड़पी पाड़ी। वोघा में माटी चोरी में वपराता एक ट्रेक्टर ने जेसीबी जप्त कराया। खाड़ा की मापणी आधार कार्यवाही हाथ धराई। साबरकांठा हिम्मतनगर में भारतीय किसान संघ की बैठक मिली। खेडूतों प्रश्नों ने लेने 10 दिवस अल्टिमेटम पूर्ण। 15 जून थी दरेक मामलतदार कचेरी 1 કલાક सुधी धरना कार्यक्रम करी आपशे निवेदन। भारतीय किसान संघे 3 मांग करी। खेडूत वपराश माटे वीज मीटर मरजियात करवामां आवे। 2019 अने 2020 में पाक वीमो आपवामां आवे। नर्मदा नदी नीर तमाम तळाव में नाखवामां आवे। सौराष्ट्र में सौथी मोटा मेला ने राजकोट वहीवटी तंत्राए लीली झंडी आपी। रेसकोर्स ग्राउंड में कोरोना 2 વર્ષ बाद जन्माष्टमी मेला नु आयोजन थशे। 17 થી 21 ઓગસ્ટ दरमियान मेड़ो योजाशे। बुधवारे योजायेली बैठक में निर्णय। मेला की तैयारी माटे कलेक्टर की अध्यक्षता में अलग अलग 12 समितिओ की रचना कराई। आगामी दिवसों में हजू 2 બેઠક योजी लोकमेला की रूपरेखा नक्की थशे। त्यारबाद स्टॉल नु थशे वितरण। अमदावाद में रथयात्रा माटे सघन सुरक्षा गोठवाई। 3000 सुरक्षाकर्मीओ माटे लेवायो महत्वनो निर्णय। सुरक्षा घेरो तूटे नहीं ते माटे जीपीएस सिस्टम नो उपयोग थशे। हाथी ट्रक अखाड़ा भजन मंडळीओ में जीपीएस सिस्टम गोठवी मॉनिटरिंग कराशे। तर्कश एप्लिकेशन थी बहार थी आवता अधिकारीओ ने पण मळशे तमाम माहिती।
इमरजेंसी वक्त संपर्क साधवा काम आवश्य तरकश एप्लिकेशन। अमदावाद में कोमी एकता मैसेज आप शहर पुलिस ब्लड डोनेशन कैम्प योजना छेल्ला पांच वर्ष की रथयात्रा पूर्व आ कार्यक्रम योजना दरेक धर्म लोग आ एकता मीटिंग में जोड़ाया था। हिंदू मुस्लिम में भाईचारो बढ़े सामाजिक एकता और समरसता बनी रहे ते माटे कराय छे आयोजन। कोरोना काल ना बे वर्ष बाद भगवान 145मी रथयात्रा निकलशे। रथयात्रा रोडमेप अंगे पोलिस अधिकारी ने सज्ज कराया। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी 10 जूने नवसारी की मुलाकात। गुजरात गौरव सम्मेलन में लेशे भाग। सवारे 10:30 कलाके नवसारी खुडवेल में जाहिर सभा संबोधशे। बपोरे 12 वागे ए नायक मल्टी स्पेशियालिटी होस्पिटल उद्घाटन करशे। गुजरात ना राज्यपाल तेमज मुख्यमंत्री हाजर रहेशे। कोविड ना नियमोनु पालन कराशे। पीएम नी नजीक जनारा लोकोनु आरटीपीसीआर टेस्ट लेवाशे। प्रधानमंत्री मोदी नी वडोदरा मुलाकात ने लईने तैयारीओनो धमधमाट। 18 जूने पीएम वडोदरा में विशाल रोड शो करशे। शहर भाजपा नेताओं थया सक्रिय। स्वागत माटे लाखों की संख्या में लोग उमटे तेवु अनुमान। प्रधानमंत्री मोदी एरपोर्ट थी संगम 4 रस्ता महावीर 4 रस्ता गधेड़ा मार्केट 4 रस्ता थी आजवा रोड पर लेप्रेसी ग्राउंड सुधी रोड शो करशे। रूट पर 1-1 किलोमीटर अंतरे खास स्टेज कराशे तैयार। भव्य रोड शो बाद प्रधानमंत्री मोदी लेप्रेसी ग्राउंड में सभा ने संबोधशे। जेने लई तंत्रए शुरू करी तैयारी। लेप्रेसी ग्राउंड में 5 लाख की जनमेदनी उमटवानुं अनुमान। डांग में भाजपा अल्पकालीन विस्तारक योजना और प्राथमिक सदस्यता अभियान की कार्यशाला योजाई। सर्किट हाउस में योजना कार्यक्रम में प्रदेश महामंत्री प्रदीपसिंह वघेलाए आपी हाजरी। प्रदीपसिंह वघेलाए कार्यशाला की विस्तृत माहिती आपी। कहूं भूतकाल में भाजप पर पत्थर फेंकनार आज भाजपा खेस पहरवा तलपापड़। पार्टी दरेकना काम की लेछे नोंध। निष्ठापूर्वक कामगिरी करने अपील करी। डांगना शबरीधाम ट्रस्ट में धारासभ्य विजय पटेल ने सभ्यपद से दूर करने ठराव। स्वामी आशीमानंद की सहीवाड़ो पत्र वायरल थे राजण गरमायु। समिति सिद्धांत विरुद्ध वर्तन करने आरोप। कोरोना केस वधता तकेदारी वधाराई। अमदावाद में कोरोना टेस्टिंग माटे डॉम शुरू कराया। एसटी बस स्टेशन रेलवे स्टेशन पर डॉम शुरू कराया। शहर में कोरोना केस वधता एएमसी की जनता ने अपील। मास्क और सोशल डिस्टेंस नु पालन करने अपील। छेल्ला 2 सप्ताह थी कोरोना केस में वधारो। राजकोट महानगरपालिका कमिश्नरे वत्ता कोरोना टेस्ट ने लई आप्यु निवेदन। मनपाए कोविड टेस्ट की संख्या में वधारो कर्यो। दैनिक 900 टेस्ट कराता जे वधारीने रोजना 1500 टेस्ट करवानी तजवीज हाथ धराई। प्रिकॉशनरी डोज लीधेल व्यक्तिओना टेस्ट पॉजिटिव आवता लेवायो निर्णय। छेल्ला 1 सप्ताह में 15 जेटला केस नोंधाता मनपा कमिश्नरे लोकोने मास्क पहेरवानी अपील करी। जरूर जणाता भीड़भाड़वाळी जग्याए पण टेस्टिंग बूथ शुरू कराशे। वलसाड जिला कलेक्टर द्वारा तमाम सरकारी कचेरीओं में कोविड 19 की गाइडलाइन्स फरजियात पालन करने आपी सूचना। कोरोना टेस्टिंग की संख्या में वधारो करवाना पण आदेश अपाया। न्यूज 18 गुजराती की टीमें वापी मामलतदार कचेरी में रियालिटी चेक कर्यु। मामलतदार कचेरी में अरजदारों की साथ सरकारी अधिकारी मास्क विना जोवा मळ्या। टीम ने जोता ज अधिकारी सहित लोग पण मास्क पहेरवा लाग्या। अरवलीना खांडीवाव गाम पासेथी बायोमेडिकल वेस्ट मळी आव्यो। अजाण्या लोकोए जाहेर रस्ता पर मेडिकल वेस्ट ठालव्यो। मेडिकल वेस्टना कारणे आसपासना लोकोमां रोगचाळानी भीति। राज्यमां वीजळी पड़वाना 3 अलग अलग बनावमां 3 लोकोना मौत। सुरेन्द्रनगरमां 2 ज्यारे के पाटणमां 1 व्यक्तिनुं मौत। पाटणना हारेशना रोड़ा गामे खेतरमां काम करी रहेली महिला पर वीजळी पड़ता मौत। बीजी तरफ गाममां वीजळीना कड़ाका साथे वरसादी छांटा पड़्या तो सांतलपुर झंडाड़ा गामे भारे पवन की 10 थी वधु मकानों पतरा उड़ा। चौमासा पहला अमदावाद शहर में प्री मॉन्सून कामगिरी। शहर ना रस्ता रिपेर करने स्टॉर्म वॉटर तेमज ड्रेनेज लाइन की सफाई। महानगरपालिका द्वारा प्री मॉन्सून की कामगिरी करवा ताकी। एएमसी वॉटर सप्लाई कमिटी की बैठक में प्री मॉन्सून कामगिरी ने लई चर्चा। वॉटर कमिटी चेयरमैन जतीन पटेल दावो। एएमसी द्वारा प्री मॉन्सून कामगिरी प्रथम राउंड पूर्ण। हाल में बीजा तबक्का की कामगिरी शुरू। चौमासा पहला वडोदरा में प्री मॉन्सून की कामगिरी। वरसाद में रस्ता पर पानी न भराय तेने लई कामगिरी हाथ धराई। विश्वामित्री नदी तेमज शहर में पसार थती कांसों की सफाई हाथ धराई। सूरत और दक्षिण गुजरात में प्री मॉन्सून एक्टिविटी की थी शुरूआत। तापी नदी के खाड़ी में पूर पहला स्थिति पर मेड़वाशे काबू। आधुनिक टेक्नोलॉजी महत्तम उपयोग करने आयोजन करायु। चौमासा दरमियान डिजास्टर मैनेजमेंट साथ संकळायेल अधिकारी ऑनलाइन सीधा संपर्क में रहे ते माटे आयोजन गोठवायु। बैठक में पालिकाना तमाम जोन अधिकारी साथ सीडब्ल्यूसी और सिंचाई विभाग अधिकारी पण रह्या हाजर।
बोटाद नगरपालिका द्वारा शहरी विस्तार में प्री मॉनसून कामगिरी, मुख्य मार्ग पर डिवाइडर पोल पर ना इलेक्ट्रिक बॉक्स खुली हालत में देखाया, जारे के उतावड़ी नदी और मधु नदी में सफाई थशे के केम ते अंगे सवाल उठ्या। शहरीजनों में नगरपालिका की कामगिरी मुद्दे रोष, संतोषकारक कामगिरी न थता लोगों में नाराजगी, नगरपालिका अधिकारी टूंक समय में कामगिरी शुरू करने आपी खातरी। राजकोट जेतपुर में पालिकाए प्री मॉनसून कामगिरी हाथ धरी, 8 जगहों 8 किलोमीटर वोकड़ा की सफाई हाथ धराई, आगामी 15 जून सुधी कामगिरी पूर्ण कराशे। बनासकांठा सरहदी विस्तार में पीवाना पानी नो ककड़ाट यथावत, वावना चौथा नेसड़ा गामे छेल्ला 15 दिवस पानी न मळता लोको परेशान, पानी न मळवाथी पशुधन माटे सर्जाई मुश्किल, लोकोने पूरतु पानी न मळता परेशानी वधी, अनेकवार रजूआतो करवा छता नथी मळतु पानी, टैंकर द्वारा पानी आपवा छता नथी मळतु पूरतु पानी। अमदावाद में 3 झोन में पानी काप रहेशे, चांदखेड़ा, मोटेरा, साबरमती ने राणीप में पानी काप, आगामी 10 और 11 जून रहेशे पानी काप, जासपुर वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट की क्षमता 200 एमएलडी वधाराशे। सूरत में नवा मगदल्ला भवानी सोसायटी रहीशों पानी माटे मोर्चो, छेल्ला 4 दिवस पानी न आवतु होवानो आरोप, स्थानिकोनी वारंवार रजूआत छता समस्या उकेल नहीं, अनियमित पानी आपवानो महिलानो आरोप। धोराजी में धारासभ्य ललित वसोया विरुद्ध पोस्टर लगावाया, प्राथमिक सुविधा से वंचित स्थानिकों पोस्टर मारी रोष ठाल्यो, विधानसभा की चूंटणी पहला धोराजी में पोस्टर थके विरोध। दाहोद में मोड़ी रात्रे श्वान नो आतंक, 7-8 लोगों ने श्वाने भरया बचका, होमगार्ड जवान पर श्वाने हुमलो करता होमगार्ड जवान हाल सारवार हेठ। अरवली मोड़ासा शहर में रखड़ता ढोर नो आतंक, शहर डीप विस्तार में बे आकला वच्चे युद्ध सर्जाता आसपास लोगों में भय, वाहन चालकों ने थोड़ा समय माटे रॉन्ग साइड पर पसार कराया। पोरबंदर में लीमड़ा चौक नजीक थयुं आखला युद्ध, लोगों में दौड़धाम मची, आखलाए बाइक और रेकड़ी ने हड़फेटे लीधी, तंत्र द्वारा रेढ़ियाड़ पशुओं ने योग्य स्थले राखवानुं आयोजन करवा लोगों की मांग। पाटण जाहिर मार्गो पर आखलाओं त्रास यथावत, युद्ध में आखलाओं एक गाड़ी सहित 4 वाहनों ने हड़फेटे लीधा, खाणीपीणी लारी ने लीधी हड़फेटे, पाटण पालिका द्वारा कोई कार्यवाही नहीं। तो आ था अत्यार सुधीना तमाम खास समाचार, वधु समाचार विस्तार थी जोवा माटे आप जोता रहो न्यूज 18 गुजराती। सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार, सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार। तारूमा वरसाद थयु आगमन, भारे पवन ने वीजली कड़ाका साथे पड़ो वरसाद। सावरकुंडला वंडा, मेवासा, शेलणा, वाशियाड़ी, भमोदरा सहित ग्राम्य विस्तार में वरसाद, असह्य गर्मी बाद अचानक वातावरण में आयो पलटो, गाजवीज साथ वरसाद थता खेडूतों में खुशी। सावरकुंडला मेकड़ा और आसपास ग्राम्य विस्तार में मेघो मेहरबान, पवन साथ हलवा वरसादे झापटा पड़ता लोगों ने गर्मी थी मड़ी राहत। अमरेली सावरकुंडला में गाजवीज साथ वरसाद, सावरकुंडला घोबा, नाड़ और वावड़ी में वीजली चमकार और मेघगर्जना साथ धोधमार वरसाद। अमरेली लाठी शहर में धोधमार वरसाद पड़ता छवाई ठंडक, दामनगर में वीजली चमकारा साथ पड़ो वरसाद। लाठी में वरसाद कारण शहर की गलियों में रेलाया वरसादी नीर, पवन और घनघोर वादड़ों वच्चे वरसाद थता वातावरण आह्लादक बन्यु, वरसाद ने लईने लोगों में खुशी नो माहौल। लाठी तालुका में असह्य बफारा बाद हरसुरपुर देवड़िया में वरसाद, शेख पीपरिया कैरिया सहित गामों में वरसाद पड़ता वातावरण में प्रसरी ठंडक। अमरेली उपरवास में वरसाद ने कारण सावरकुंडला ग्राम्य विस्तार मार्गो पर पानी, घोबा, पीपरणी, राणीगाम तरफ जवाना मार्गे पूर, स्थानिक नदी में प्रथमवार आव्यो पानी। सावरकुंडला नाठवी, विरड़ी, वावड़ी सहित गामडाओं में धोधमार वरसाद, उपरवास गामडाओं में वरसाद ने कारण शेल और शेत्रुंजी नदी में आव्यो पूर, प्रथम वक्त पूर आता खेडूतों और लोगों में खुशी नो माहौल। अमरेली तालुकाना शेड़ूभार और आजूबाजू गामों में धोधमार वरसाद, पहला वरसाद में खेतरों में पानी जोवा मळ्या, वरसाद कारण वातावरण में ठंडक प्रसरी।
બોટાદના ગઢડા અને ઢસા તાલુકામાં વાતાવરણમાં આવ્યો પલટો. ભારે પવન અને કડાકા ભડાકા સાથે ધીમી ધારે વરસાદ પડ્યો. ભર ગરમી વચ્ચે વરસાદ પડતા વાતાવરણ બન્યું ઠંડુ. બોટાદના બરવાડા તાલુકાના ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં વરસાદ. ચોકડી, ભીમનાથ, નભોઈ, પીપરિયા સહિતના ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં ભારે પવન સાથે વરસાદી ઝાપટું. અન્ય ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં વાવાઝોડા જેવો પવન ફૂંકાયો. સુરેન્દ્રનગરના ચોટીલાના પાંચવડા, લાખચોકિયા સહિતના ગામોમાં વરસાદ. વહેલી સવારથી જ ભારે ઉકળાટ અને બફારા બાદ વરસાદથી ગરમીમાંથી આંશિક રાહત. આગોતરા વાવેતરને ફાયદો થવાની આશા. ભાવનગર જિલ્લાના જેસર તાલુકામાં પણ વરસાદી માહોલ છવાયો. બપોર બાદ અચાનક વાતાવરણ પલટાતા આવ્યો વરસાદ. વરસાદ થતાં વાતાવરણમાં ઠંડક પ્રસરી. જેસર, ભાવનગર નજીકના વિસ્તાર તેમજ ઉમરાળા અને રંગોળા વિસ્તારમાં બપોર બાદ ગાજવીજ સાથે તૂટી પડ્યો વરસાદ. દેપલા, છાપરિયાળી, સેરડા, કાત્રોડી સહિતના ગ્રામ્ય પંથકમાં ખાબક્યો ધોધમાર વરસાદ. ભૂતિયા, લીમડા, પરવાડા અને ધરવાડામાં વરસાદ પડ્યા બાદ વાતાવરણમાં ઠંડક પ્રસરી. રસ્તા થયા પાણી પાણી. વાવણીનો સમય નજીક હોવાથી ખેડૂતોએ શરૂ કર્યું ખોદકામ. જોકે વાવણી માટે હજુ સારા વરસાદની રાહ. સૌરાષ્ટ્ર બાદ ઉત્તર ગુજરાતમાં પણ વરસાદ. પાટણના વારાહીમાં વાતાવરણમાં પલટો. વાદળછાયા વાતાવરણ સાથે ઠંડા પવન ફૂંકાયા. વારાહી, બામરોલી અને માનપુરામાં ધીમી ધારે પડ્યો વરસાદ. બનાસકાંઠા જિલ્લામાં વરસાદે ઝાપટું. ભાલગામમાં વરસાદી માહોલ. લોકોને ગરમીથી મળી રાહત. ભાભર, દિયોદર, લાખણી અને થરા વિસ્તારમાં વાદળછાયું વાતાવરણ સર્જાતા બાજરી અને જુવાર જેવા પાકોને નુકસાન થવાની ભીતિ. બનાસકાંઠા પંથકમાં વરસાદી માહોલ. સુઈ ગામમાં વરસાદી ઝાપટું પડ્યું. વરસાદ પડતા વાતાવરણમાં ઠંડક પ્રસરી. રાજ્યમાં આગામી 4 દિવસ વરસાદની આગાહી. 8 જૂનથી 11 જૂનની વચ્ચે સૌરાષ્ટ્ર અને દક્ષિણ ગુજરાતમાં પડી શકે છે વરસાદ. મધ્ય ગુજરાતમાં પણ પડી શકે છે વરસાદી ઝાપટા. 9 જૂને સૌરાષ્ટ્રના અમરેલી, ગીર સોમનાથમાં વરસાદની આગાહી. તો 10 જૂને સુરત, તાપી, ડાંગ, વલસાડ અને નવસારીમાં પડી શકે છે વરસાદ.